जी वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा हुसनैन अब्बास वल्द मोहम्मद रफ़ीक। हुसनैन बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका पहला ही टेस्ट है हुसनैन, मुझे बुक दे दें। आपका थोड़ा मैं स्कोर चेक करूंगा। आप 40, 39, 40, इसका मतलब सही जा रहे हैं, 40 तक आप पहुंच गए हैं। अब देखते हैं क्या स्कोर रहता है। रेडी हैं आप? होम रो पे आपका टेस्ट होगा, लॉन्ग पर आप। अच्छा, इससे पहले मैंने आपसे एक सवाल पूछना है। अभी वैसे भी चीज़ें हैं हमारी। अच्छा, मुझे बताएं माउस किसने इन्वेंट की? डॉगलेस सिंगल बर्ड में। 1964 में। चलें ठीक है, शाबाश, ये बिल्कुल सही आंसर है। आप बैठ जाएं अगर रेडी हैं, इस कंप्यूटर पर आप जाता है। ठीक है जी, आप इन्हें फोकस करें, फिर देखते हैं कि हुसनैन हमें क्या स्कोर देता है। हाँ, इनको भी बाद में आप ले सकते हैं इधर से। यस, टाइपिंग स्टार्ट कर दी है। अब आप हाँ ठीक है, ऐसे वापस आ गए। इसके बाद आपकी बारी है। अगर नहीं तो आप कीबोर्ड ले रहे हैं, वो कीबोर्ड लेना तो लेना। ठीक है जी जी बेटा, फोकस करें अपनी टाइपिंग की तरफ। ओहो, रीसेट कर दिया आपने। खैर कंटिन्यू रखें जी, कंटिन्यू रखें, कोई बात नहीं। रीसेट कर सकते हैं? रीसेट नहीं कर सकते, ये चीटिंग हो गई है। लेकिन चलें, अभी जो है वो पहला टेस्ट है तो उसमें गुंजाइश देंगे हम। इस दफा हम सब ऐसे हो गया। हाँ जी, कंटिन्यू रखें जी, हुसनैन की तरफ ले जाएंगे। हुसनैन को जो है वो यहाँ से दूर से बचा लें बस। हुसनैन अब नहीं होगा, ये रीसेट नहीं होगा, आप किसी सूरत नहीं होगा। वो सॉफ्टवेयर का मसला बनता है। चले, मैं देख रहा हूँ कंप्यूटर में मसला है। सॉफ्टवेयर में ही नहीं मसला, थोड़ी सी जो है वो उजलत भी दिखाई दे रही है। जो है वो बिल्कुल पुरसकून हो के नहीं आप लिख रहे, कूल माइंड। तो बेटा बिल्कुल रिलैक्स होके करने का नाम है। भाई आप हमारी ना बनाए सर जी, साड़ी बनाई जाता मुंडा। हाँ हाँ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। प्रेशर में जो है वो ना लिखा जाए। आप अगर वहाँ जाए ना उधर से, उससे तीनों बच्चे आप एक ही सारे इनकी कंप्लीट होने लगी है। यस, स्कोर हमें दिखा दें जी। 35 वर्ड पर मिनट है, 44 मिस्टेक्स हैं, बल्कि गलती भी हुई है। लेकिन खैर 35 जो है वो उनका स्कोर आया है।
मिस्टेक्स है और टाइम को लगा हुआ है। ठीक है बेटा, आ जाए आप 1 मिनट। 57 से यार ये तो कम हो गई है, आप 40 तक पहुंच गए हुए हैं, फिर आप जो है वो 40 से बैग जो है वो वापस आ गए हैं। होमवर्क की लास्ट 35 ही थी 35 भी थी या 36 हो गया। हाँ चलें, इसका मतलब आपने बेस्ट स्कोर दे दिया, लेकिन और ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है यहाँ पे। बेस्ट स्कोर इससे भी बेस्ट होना चाहिए, 60 से ऊपर बेस्ट होना चाहिए। ठीक है जी, थैंक यू।